ट्रेन आने के बाद ये बंदा तुरंत रेडी हो गया। मैंने अभी वीडियो डाला था। ये डंडा लेकर देखिए कैसे बैठ गया है। लोगों के लिए बहुत खतरा है। ये देखिए डंडा लेकर तैयार है। लोगों के लिए बहुत खतरेलू है। ट्रेन जा रही है, डंडा लेकर लाठी लेकर खड़ा है। इसको भी मोबाइल चलाते हुए देखेगा तुरंत मारेगा लाठी से। लेकिन कोई बंदा मोबाइल लेकर बाहर नहीं बैठा है। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद सभी। बहुत अच्छे लोग हैं जो मोबाइल बाहर लेकर नहीं बैठे।